हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्टडी सर्कल में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने भी रेलवे एनटीपीसी का फॉर्म भरा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं और 5 ऐसे जोन जिसमें सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं, मतलब जिसमें सबसे ज़्यादा कंपटीशन है। और दोस्तों, इसकी एग्ज़ाम डेट भी हम आपको बताएंगे कि इसकी एग्ज़ाम डेट कब से है। अगर आपको नहीं पता एग्ज़ाम डेट तो आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम डेट कब से है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए, क्योंकि तो हम सरकारी नौकरी की पल पल की खबरों सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से और ऑथेंटिक लेकर आते हैं सबसे पहले। आइए दोस्तों, 1 बाई 1 आरआरबी जोन और टोटल फॉर्म वैकेंसी कंपटीशन कितने का चल रहा है वो हम आप डिस्कस कर लेते हैं। पहली बात करते हैं हम रांची का। तो रांची में देखिए दोस्तों, यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे जा चुके हैं अभी तक 5,09,456 टोटल फॉर्म भरे जा चुके हैं यहाँ पर। और वैकेंसी की बात करें तो 1386 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है और कंपटीशन 367 का कंपटीशन चल रहा है। और मुंबई की बात करें तो 12,73,124 टोटल फॉर्म भरे जा चुके हैं यहाँ पर और वैकेंसी है 3665 और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 345 का। अब बात कर लेते हैं मालदा की। तो मालदा में 2,65,786 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी यहाँ पर 1,043 वैकेंसी है और जो कंपटीशन चल रहा है यहाँ पर 254 का कंपटीशन चल रहा है। देखिए दोस्तों, अभी तक सबसे कम कंपटीशन मालदा में ही है। और बात कर लेते हैं कोलकाता में। तो कोलकाता में 8,82,678 टोटल फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी यहाँ पर 2,949 वैकेंसी है और जो कंपटीशन है 295 का कंपटीशन चल रहा है यहाँ पर। बात कर लेते हैं जम्मू की। तो जम्मू में 2,01,684 टोटल फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी है 898 और यहाँ पे जो कंपटीशन चल रहा है 222 का कंपटीशन चल रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे अभी तक सबसे कम चल रहा है। इससे पहले कंपटीशन चल रहा था मालदा में, अब आ रहा है किसमें, 222 में। अब बात कर लेते हैं गुवाहाटी की। तो गुवाहाटी में जो टोटल फॉर्म भरे गए 2,45,679 टोटल फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पर वैकेंसी 851 है और जो कंपटीशन चल रहा है 278 का कंपटीशन चल रहा है। गोरखपुर की बात कर लेते हैं तो 4,13,789 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी यहाँ पर 1,298 वैकेंसी है और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है वो 316 का वैकेंसी कंपटीशन चल रहा है। चेन्नई की बात कर लेते हैं 10,03,678 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी की बात कर लें तो यहाँ पर 2,694 वैकेंसी है और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 380 का कंपटीशन चल रहा है। चंडीगढ़ की बात कर लेते हैं दोस्तों। चंडीगढ़ में 12,71,456 का यहाँ पर टोटल फॉर्म भरेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा अभी तक यहाँ पर चंडीगढ़ में भरे गए हैं और यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी थी 2,483 टोटल वैकेंसी थी और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 510 का कंपटीशन चल रहा है। अब बात कर लेते हैं बिलासपुर की। तो बिलासपुर में 4,15,567 टोटल फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पर वैकेंसी जो 12,7 वैकेंसी है और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 344 का कंपटीशन चल रहा है। भुवनेश्वर की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो 2,35,789 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और 498 यहाँ पर वैकेंसी थी और जो यहाँ पर फॉर्म भरेंगे अभी तक 4,04,73 यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है, 473 का। भोपाल की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर 5,90,565 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पे टोटल वैकेंसी थी 997 और यहाँ पे जो कंपटीशन चल रहा है 593 का कंपटीशन चल रहा है। और हम बात कर ले बेंगलोर की। तो यहाँ पर 9,28,678 का अभी तक फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पे जो वैकेंसी है 2,470 यहाँ पर वैकेंसी है और जो टोटल कंपटीशन चल रहा है वो 375 का कंपटीशन चल रहा है। अगर हम बात करें इलाहाबाद की, देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे ज़्यादा 19,51,567 टोटल फॉर्म भरे जा चुके हैं। दोस्तों, सबसे ज़्यादा यहाँ पर कंपटीशन है जो कि 4,099 यहाँ पर वैकेंसी थी और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 476 का कंपटीशन चल रहा है। दोस्तों देखिए, यहाँ पे 476, लेकिन भोपाल में देखिए 595 का चल रहा है और चंडीगढ़ में 510 का चल रहा है। मतलब रेड जोन में कौन कौन है, 510 वाला है, मतलब चंडीगढ़ है, उसके बाद भोपाल आ रहा है और इलाहाबाद तो है नहीं, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी भी ज़्यादा थी और यहाँ पर इलाहाबाद में और फॉर्म इसलिए भरे भी गए इसलिए ज़्यादा। तो अब बात करते हैं अजमेर की। तो अजमेर में देखिए यहाँ पर जैसे तो 9,02,456 यहाँ पे फॉर्म भरे गए हैं और 1,773 यहाँ पे टोटल वैकेंसी थी और यहाँ पे जो कंपटीशन चल रहा है 518 का कंपटीशन चल रहा है, जो कि ये भी एक रेड जोन में आता है, क्योंकि दोस्तों जो भी 500 से ऊपर है वो सभी के सभी रेड जोन में आएंगे। अब बात कर लेते हैं अहमदाबाद की। तो अहमदाबाद में 5,58,256 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पे जो वैकेंसी है 1,024 वैकेंसी है और जो अभी तक यहाँ पे फॉर्म भरे गए 545 का कंपटीशन चल रहा है। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे जो कंपटीशन चल रहा है 545 कंपटीशन चल रहा है, ये भी एक रेड जोन में आ रहा है दोस्तों, 545। दोस्तों बात कर लेते हैं मुजफ्फरपुर की। तो मुजफ्फरपुर में जो है 84,965 यहाँ पर टोटल फॉर्म भरे गए हैं और जो यहाँ पर वैकेंसी है 329 का वैकेंसी है और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 258 का चल रहा है। दोस्तों बात कर लेते हैं पटना की। तो पटना में 39,567 का यहाँ पर फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पर जो वैकेंसी 1,039 वैकेंसी है और जो यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है वो 375 का कंपटीशन चल रहा है। दोस्तों बात कर लेते हैं त्रिवेंद्रपुरम की। तो त्रिवेंद्रपुरम में जो फॉर्म भरे गए हैं अभी तक 3,05,674 यहाँ पर फॉर्म भरे गए हैं और जो यहाँ पर टोटल वैकेंसी 897 टोटल वैकेंसी है और जो यहाँ पर अभी तक जो कंपटीशन चल रहा है, माफ़ कीजिए, जो कंपटीशन चल रहा है 305 का चल रहा है। और सिकंदराबाद में 12,39,986 का यहाँ पे अभी तक फॉर्म भरे गए जा चुके हैं और 3,234 यहाँ पर
टोटल वैकेंसी है और जहाँ पे कंपटीशन चल रहा है वो चल रहा है 385 का कंपटीशन चल रहा है। और दोस्तों बात करते हैं सिलीगुड़ी की। सिलीगुड़ी में अभी तक 83,786 फॉर्म भरे गए हैं और यहाँ पर जो कंपटीशन चल रहा है वो 188 का चल रहा है और जो टोटल वैकेंसी है 443 है। दोस्तों सबसे कम जो कंपटीशन है वो 188 बंदों का एक सीट पर है, जो है सिलीगुड़ी। दोस्तों मैंने आपको सारे के सारे जोन डिस्कस कर दिए हैं। दोस्तों अगर आपने जहाँ से भी भरा है आप वहाँ पर देख सकते हो कितने फॉर्म भरे हैं और वहाँ पर कितने वैकेंसी है और वहाँ पर कितने का कंपटीशन चल रहा है, जिससे कि आपको तैयारी करने में आसानी होगी। दोस्तों कहीं से भी आपने भरा वो मैटर नहीं करता, बस आपको तैयारी करनी होगी जमकर। और दोस्तों आप उन सभी वीडियो से दूर रहा करो जिसमें कह देते हैं कि 30-40 नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों कृपया करके उन सबसे दूर रहा करो क्योंकि वो सब के सब फेक न्यूज़ बताते हैं। और दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के लिए मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सरकारी नौकरी के पल पल की खबर सबसे पहले और ऑथेंटिक हम बताते हैं। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद।